Thank um. you. नवरात्रि के पांचवे दिन देवी दुर्गा के पांचवे स्वरूप स्कंद माता की पूजा अर्चना की जाती है स्कंद माता अपने भक्तों पर पुत्र के समान स्नेह लुटाती है स्कंद माता की विधि विधान से पूजा करने से संतान सुख की प्राप्ति होती है स्कंद माता की कथा आरती और मंत्र जाप से अपनी पूजा संपन्न कर माँ का आशीर्वाद प्राप्त करिए जय पांचवा स्वरूप है नवरात्रि का दिन स्कंद मा माता की आराधना की जाती है मान्यता है कि स्कंद माता की पूर्ण विधि विधान से पूजा करने से अपार सुखों की प्राप्ति होती है स्कंद माता कार्तिक स्वामी की माता है नवरात्रि के पांचवे दिन स्कंद माता की पूजा कर स्कंद माता के आशीर्वाद से संतान सुख को प्राप्त किया जाता है स्कंद माता की चार भूजाए हैं जिनमें से माता ने अपने दो हाथों में कमल का फूल पकड़ा हुआ है उनकी एक भुजा ऊपर की ओर उठी हुई है जिसमें वह भक्तों को आशीर्वाद देती है और एक हाथ में उन्होंने गोद में बैठे अपने पुत्र स्कंद को पकड़ा हुआ है स्कंद माता कमल के फूल पर विराजमान रहती है शेर इनका वाहन है स्कंद माता की पूजा करने से जिन लोगों को संतान प्राप्ति में बाधा आ रही हो उनकी इच्छा माता रानी पूरी करती है आदि शक्ति का यह स्वरूप संतान प्राप्ति की कामना पूर्ण करने वाला है स्कंद माता की पूजा में कुमार कार्तिके का होना जरूरी माना गया है मां की कृपा से बुद्धि का विकास होता है ज्ञान का आशीर्वाद प्राप्त होता है परिवारिक शांति बनी रहती है स्कंद माता को केले का फल अति प्रिय है अतः स्कंद माता को केले का भोग लगाया जाता है संतान सुख की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को इस दिन लाल कपड़े में सुहाग का सामान सेब लाल पुष्प और चावल बांधकर मां माँ की गोद भरनी चाहिए ऐसा करने से माँ माँ के आशीर्वाद से संतान सुख की प्राप्ति होती है स्कंद माता को केले का फल अति प्रिय है अतः स्कंद माता को केले का भोग लगाया जाता है संतान सुख की इच्छा रखने वाले व्यक्ति को इस दिन लाल कपड़े में सुहाग का सामान सेब लाल पुष्प और चावल बांधकर कर माँ की गोद भरनी चाहिए ऐसा करने से माँ प्रसन्न होती है और माँ के आशीर्वाद से संतान सुख की प्राप्ति होती है पौराणिक मान्यता के स्कंद माता ही हिमालय की पुत्री पार्वती है जिन्हें माहेश्वरी और गौरी के नाम से जाना जाता है स्कंद माता कमल के पुष्प पर अब मुद्रा में होती है माँ रूप बहुत सुंदर होता है उनके मुख पर तेज है इनका वर्ण गोर है इसलिए इन्हें देवी गोरी भी कहते हैं भगवान स्कंद यानी कार्तिके की माता होने के कारण इन्हें स्कंद माता कहा जाता है स्कंद माता प्रसिद्ध देवासुर संग्राम में देवताओं की सेनापति थी इस वजह से पुरानों में स्कंद माता को कुमार और शक्ति नाम से महिमा का वर्णन किया गया है स्कंद माता की साधना से ना सिर्फ संतान सुख की प्राप्ति होती है बल्कि रोग मुक्त जीवन भी प्राप्त होता है सच्चे मन से और पूर्ण विधि विधान से की गई पूजा अवश्य फलदायी होती है जय स्कंद माता की स्कंद माता की कथा संपूर्ण हुई हम माँ को यही प्रार्थना करेंगे कि हे माँ इस कथा का कथन करने वाला और श्रवण करने वाला हमेशा आपकी कृपा दृष्टि का पात्र बना रहे आपका आशीर्वाद उसे हमेशा मिलता रहे जय स्कंद माता की प्रेम पूर्वक स्कंद माता की आरती करेंगे जय हो तेरी स्कंद माता पांचवा नाम तुम्हारा आता सबके मन की जानन हारी जग जनरी सबकी महतारी तेरी जोत जलाता रहूं मैं हर दम तुम्हें कई नामों से तुझे पुकारा मुझे एक है तेरा सहारा कहीं पहाड़ों पर है डेरा में तेरा बसेरा हर मंदिर में तेरे नजारे गुन तेरे भक्त प्यारे भक्ति अपनी मुझे दिला दो शक्ति मेरी बिगड़ी बना दो इंद्र आदि देवता मिल सारे करे पुकार तुम्हारे द्वारे दुष्ट दैत्य जब चढ़ आए तुम ही खंडा हाथ उठाए सदा बचाने आई हमारी आई जय हो तेरी स्कंद माता पांचवा नाम तुम्हारा आता पांचवा नाम तुम्हारा आता। स्कंद माता की आरती संपूर्ण हुई अब हम मंत्र जाप के साथ स्कंद माता की पूजा संपन्न करेंगे धैर्य और आस्था के साथ अंत तक हमारे साथ मंत्र जाप करें स्कंद माता कल्याण करेंगी जय स्कंद माता की हम जो मंत्र जाप करने जा रहे हैं उस मंत्र का अर्थ है जो देवी सब प्राणियों में स्कंद माता के रूप में विराजमान है ऐसी देवी के चरणों में हमारा नमस्कार है नमस्कार है बारंबार नमस्कार है या देवी संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभू गन्धमाता स्कन्धमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु स्कन्धमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी तस्यै नमस्तस्यै नमस्तस्यै नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै नमस्तस्य नमस्तस्यै नमो नमः यादिवि सर्वभूतिषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः यादिवि सर्वभूतिषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभू नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमस्त नमः या देवी सर्वभूतेषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्व नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि सर्वभूतिषु स्कन्धमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि सर्वभूतिषु स्कन्धमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी दिवि संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी दिवि नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूता स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः यादिवि सर्वभूतिषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता नमस्तस्यै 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 नमो नमः यादीवि सर्वभूतिषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी दिवि

नमस्तस्यै नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्ध मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूता स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि सर्वभूतिषु स्कन्दमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि सर्वभूतिषु स्कन्धमातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या दिवि नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु सर्वभूतिषु रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः यादि सर्वभूतिषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द मातारूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभू नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्द रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः या देवी सर्वभूतेषु स्कन्दमाता रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो